अगर आप एक गिलहरी को एम्पायर स्टेट बिल्डिंग से गिरा देते हो तो आपको लगेगा कि वो ऊपर से गिरने के बाद टपक जाएगी, लेकिन ना मुन्ना ना। जैसे ही गिलहरी एम्पायर स्टेट बिल्डिंग से गिरेगी तो वो अपनी बॉडी और पूंछ को फैला लेगी, जिससे हवा उसको ऊपर की तरफ पुश करेगी, जिसकी वजह से उसके गिरने की स्पीड ज्यादा से ज्यादा 20 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पर पहुंच जाएगी। और इसी वजह से गिलहरी एम्पायर स्टेट बिल्डिंग से गिरने के बाद भी नहीं टपकेगी। लेकिन अगर उसे एक प्लेन से गिरा दिया जाए तो क्या होगा, मैं बताऊंगा। पर उसे जानने से पहले अगर आपने गिलहरी देखी है तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। लाइक और सब्सक्राइब वही करेगा जिसने गिलहरी देखी है। एनीवेज, जैसे ही गिलहरी प्लेन से गिरेगी तब भी वो अपनी बॉडी को फिर से फैला लेगी, जिससे वो इतनी ऊंचाई से गिरने के बाद